अच्छा सौरभ जी, आप ये बताइए कि आप जब से यहाँ आए हैं तब से लेकर अब तक आपको क्या फ़र्क है, कितनी सीटिंग्स आपने ले ले ली हैं यहाँ से, और आपकी क्या प्रॉब्लम थी और कितनी देर से थी, ठीक है, और आपने क्या क्या ट्रीटमेंट इससे पहले ले चुके हैं आप। तो सर, प्रॉब्लम जो स्टार्ट हुई थी वो हुई थी 4 साल पहले, जब मैं अपने बैचलर्स फाइनल ईयर में था। ओके। सो राइट हिप में उठने के बाद बहुत इंटेंस पेन होता था, मैं चल नहीं पाता था। डॉक्टर्स ने इनिशियली बोला कि, क्योंकि मैं तब भी जिम करता था, तो उन लोगों ने बोला कि मसल टेयर होगा, आप कुछ दिन मत करो। एक दिन ऐसे ही चलते चलते ना राइट थाई में कट से एक आवाज़ की, एंड देन फिर जबकि स्कैन वगैरह कराया तो पता चला कि बोन फ्रैक्चर हो गया था एंड मुझे एवेस्कुलर नेक्रोसिस हो गया। ठीक है। उसके बाद उन लोगों ने बोला कि सर्जरी के सिवा कोई और ऑप्शन है नहीं, इसका कोई ट्रीटमेंट होता है नहीं। लाइक बट मुझे करवानी नहीं थी सर्जरी एक्चुअली, तो मैं नेचुरल रेमेडीज़ की तरफ ही भागने लग पड़ा था शुरू से ही। तो पहले तो होम्योपैथी ट्राई किया, आयुर्वेदा भी ट्राई किया मैंने, एक्यूपंक्चर ट्राई किया। तो सब चीज़ करने के बाद ये हुआ कि जो प्रोग्रेशन था वो तो कंट्रोल में आ गया, बट देन मेरा जो राइट फीमोरल हेड होता है वो काफ़ी डैमेज हो चुका था, टू द एक्सटेंट कि आफ्टर आई थिंक 6 to 7 months वो कोलैप्स हो गया, और अराउंड 1.5 इंच इतना शॉर्ट भी हो गया। जो मेरे डॉक्टर थे उन्होंने ये बोला कि ये ज़रूरत है कि आपका जो लेग जो शॉर्ट हो गया है उसके लिए आपको हील डालना पड़ेगा, क्योंकि वो कुछ हो नहीं सकता और वहाँ पे। तो उसके लिए मुझे फिर लास्ट में उन्होंने ये हील डालने को बोला, जो कि मैं डालता रहा हूँ। तो ये मैं 3.5 साल से ये हील डाल रहा हूँ मैं। और इसी के बदौलत जो भी थोड़ा डिसबैलेंस था, जो कि मैं ना पहले ऐसे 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 करके चलता था, तो ये डालने के बाद वो बैलेंस हो गया। लेकिन राइट हिप में हमेशा वो प्रॉब्लम सी रहती ही थी, क्योंकि वो पेन जाता नहीं था। एंड कभी नहीं चाहता था ना कि लाइफ टाइम वैसे ही रहे, कि ये प्रॉब्लम हमेशा लाइफ टाइम के लिए, कि एक पैर हमेशा छोटा रहे। फिर लास्ट में मुझे पता चला कि कायरोप्रैक्टिस थेरेपी जो स्केलेटल डिस्फॉर्मिटी होती है उसमें हेल्पफुल होता है। बट देन फिर क्वेश्चन था कि मैं क्या करूं, कैसे करूं। तो फिर उसके बाद ऐसा सिचुएशन हो गया, मैं गूगल पे ढूंढने लगा कि यार मेरे आसपास कायरोप्रैक्टर्स कौन कौन से हैं। तो जबकि मैं ढूंढा तो फिर आपके सेंटर के बारे में मुझे पता चला। फिर मैंने वहाँ पे रिव्यूज़ पढ़े, काफ़ी पेशेंट ने बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्सेज दी हुई थी कि जेन्युइनली आप लोग प्रैक्टिकली अच्छे से सुनते हैं एंड देन यू ट्रीट थिंग्स प्रॉपरली। तो फिर हुआ कि इतना कुछ ट्राई कर चुका हूँ, सारे ऑप्शंस ट्राई कर चुका था, एंड मैं अभी भी सर्जरी में जाना नहीं चाहता था, क्योंकि उसके सिवा कोई और ऑल्टरनेटिव दिख नहीं रहा था। ठीक। बट देन फिर सोचा कि लेट्स गिव दिस अ ट्राई, कि जबकि इतने लोग बोल रहे हैं तो कुछ तो होगा। ठीक। मैं यहाँ पे, ये मेरी सिक्स, तो ये मेरी 7th सिटिंग है। ठीक है। एंड आफ्टर 7th सिटिंग मैं ये बोल सकता हूँ कि आई थिंक 60% अब मेरा वो रिकवर हो चुका है। मैं विदाउट हील, आफ्टर 3.5 years में विदाउट हील मैं चल रहा हूँ। इनिशियली डिस्कम्फर्ट थोड़ा अजीब सा लग रहा था, क्योंकि उसकी आदत सी पड़ चुकी थी। बट देन अब जिस तरीके से मैं हील में चलते वक्त फील करता था, अब मैं वैसे ही फील कर रहा हूँ विदाउट हील्स चलते हुए। वो एक कंफर्ट अब धीरे धीरे लौट के आ रहा है, एंड होपफुली और कुछ सेटिंग्स में ये परमानेंटली मेरा वहाँ तक पहुँच जाएगा जो नेचुरल एक पोस्चर होना चाहिए। एंड आई एम वेरी ऑप्टिमिस्टिक कि हेल्प करेगा। सर थैंक यू सो मच फॉर दिस। मैं इनफैक्ट मैंने जबकि घर पे भी बताया तो उनको भी इनिशियली ये नहीं हुआ कि ये पहले पता रहता तो हम लोग पहले करवा चुके पहले होते। करवा लेते, ठीक है। बट और जब कोई। आप हाँ फर्स्ट डे आए थे तो हमें नहीं पता था आपने ये अपनी हील के अंदर ये पैकिंग डाली हुई है, ठीक है। जी सर। जब हमने आपको ट्रीटमेंट दे दिया, ट्रीटमेंट के बाद आपने दिखाया कि सर मैंने ये हील में डाल रखी थी और अब इसकी ज़रूरत नहीं है, हाँ जी तो सर। आपने फर्स्ट डे से ही इसको निकाल दिया था। हाँ सर, ये फर्स्ट डे ही मैंने निकाल के साइड में कोने में रख दिया था। कोने में ये रख तो बस ये था कि दिखा रहा था तो बोल के ये आज फिर मैं ढूंढ के निकाल कर, अदरवाइज ये तो अब मैं देखता भी नहीं हूँ इसकी तरफ कि मुझे जूते में कुछ लगाना है। लगाना है, ठीक है। इनफैक्ट इसकी वजह से मेरे पुराने कुछ कुछ ऐसे जूते होता नहीं है कि प्रेशर पड़ते पड़ते वो नीचे बैठ जाते नीचे हैं, बैठ जाते हैं। उनको मुझे फेंकना पड़ जाता था। लेकिन अब मैं नेचुरली सर ये मैं विदाउट हील्स बहुत कंफर्टली चल पा रहा हूँ। एंड किसी ने कभी कमेंट भी नहीं किया इतने दिनों में कि तुम कुछ अजीब सा चल रहे हो, या किसी का कमेंट नहीं आया है, एकदम नहीं, नॉर्मल। आप खुद क्या फील करते हैं? आपको लगता है कि आप अजीब सा चल रहे हैं? अभी तो आप काफी बेटर चलते हैं, हाँ मैंने हाँ देखा हाँ, आपको चलकर आते हुए और जाते हुए। सब बेटर ठीक चल है। रहा हूँ। पहला हाँ। दिन जब मैं था, पहले दिन विदाउट हील जब चला था और आज जब विदाउट हील हम्म। चल रहा हूँ, तो बहुत डिफरेंस आ चुका है। एंड वो क्लियरली पता चलता है जो कंफर्ट से मैं चल पाता हूँ। पहले था कि
अंदर से भी फीलिंग आती अंदर थी से कि भी वो लगता था। हिल रहा है, कुछ है। अब पता है कि हाँ वो थोड़ा सा है, लेकिन वो ना कुछ हद तक कॉम्प्रोमाइज हो जाती है कि नहीं, एटलीस्ट वैसा नहीं है कि मैं वैसे एकदम बिल्कुल लोगों ये को आपने सोच के चलूं। एक्सरे और ये एमआरआई भी करवा रखी थी? हाँ एमआरआई की सर, रिपोर्ट है साथ में? एमआरआई की तो सर फिलहाल अच्छा, मेरे ओके, एक्सरे की थी, तो यहाँ पे उन्होंने क्लियरली मेंशन किया हो कि ठीक है। मेरा राइट हिप जॉइंट जो है वो हम्म जॉइंट स्पेस रिड्यूस हो गया है। हम्म एंड ये तो यहाँ पे मेरे ये पोजीशन थी। ठीक है, थैंक यू। थैंक यू सो मच सर।